बंटी अपनी आईफोन की रिंगटोन से परेशान आ गया था क्योंकि हर किसी के पास आईफोन था और उसे लगने लगा हर बार उसका फोन बज रहा है। पर पेड रिंगटोन्स के लिए उसके पास पैसे नहीं थे और फ्री वाली सब बेकार थी। पर आईफोन में तो कस्टम रिंगटोन तू फ्री में लगा सकता है। कैसे? वीडियो सेव कर ले, बताता हूँ। सबसे पहले अपने रिंगटोन या सॉन्ग को डाउनलोड कर ले और उसे सेव टू फाइल्स कर दे। अब गैरेज बैंड की ऐप ओपन कर ले, ऑडियो रिकॉर्डर को सेलेक्ट कर ले। अब इस वाले आइकन पर क्लिक कर दे, इसको ऑफ कर दे और यहाँ से अपनी रिंगटोन वाली फाइल को होल्ड करके ड्रैग कर दे। फिर यहाँ क्लिक करके इसे सेव कर दे। फिर इसे होल्ड कर और शेयर वाले बटन को दबा के रिंगटोन वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर ले और एक्सपोर्ट कर ले। अब तू सेटिंग्स में रिंगटोन खोलेगा तो तुझे अपनी कस्टम रिंगटोन मिल जाएगी जिसको तू आईफोन में फ्री में सेट कर सकता है। हेलो, करण लोया को फॉलो भी कर लियो।